अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक हो? सब खैर है? उम्मीद कर ठीक हो। सो असां भी ठीक हैं। असां हुण रस्ते च भाईजान वेंदे पियूं ते साडा मोटरसाइकिल है ते साडा रस्ता है, जिहड़ा रस्ता वेंदे पियूं असां देखो। ये रस्ता साडा बिल्कुल जंगल है। ये सामने भाई गंदम है, ये सामने जिहड़ा गन्ना बीजा होया है, ये जिहड़ा भाई यार स्लिप मोटरसाइकिल करना पे, ये जिहड़ा भाई नहर है, ये पिछ जिहड़ा बस्तियां न ते भाईजान ये जिहड़े ते असां से जिहड़ा पिछू बेड़ा फरूक है, फरूक साहब हो रही है साईं, ये सारे नाल गए यूपीएस बनवाउण गया से तो वापस भी नहीं थे नाल है साईं। ये 70 किलो 80 असां वो चाती वेंदे से अपना पिछू गंदम भी है मोटरसाइकिल ते, असां भी बैठे यूपीएस भी है तो देख गिनसो। ये सामने देखो बड़ी प्लेट लगी थी है, बड़ी छत पे प्लेट लगी हुई है। मेरे देख गिनो साईं, देख गिनो। हाँ हाँ, ये देख, ये नहर किनारा है, ये बस्ती है, ये गोड है, ये सामने भाई बाग है, सूरज ढलदा भी है, ये बाग है, ये सूरज नजरदा पिया, सूरज ढलदा भी है। ये बाग है भाई, नींबू हैं, किन्नू हैं, ते अमरूद हैं, अंब हैं, अंबलियां न। ये सारा रास्ता है, ये सामने पिए अगे मोटरसाइकिल आंदा पिया, एक रैंक है अगे तो देखदा किलो वीआईपी मॉल है, वीआईपी मॉल भाई जान है। ये बेचारा चश्मा पई वेंदा है कि मच्छरन वारू मैं अंधा ना थी वञा। ये भा लगी पी है खोरी को, ये पिछू उडू देखो, ये वाला बे गोठ आ गया, वो जड़ा पिछू सूरज ढलदा भी है, परू जड़ा सारा घर है, ये रस्ते भाई तरपैन लगी हुई है। देखो उतू लभदा कुछ नहीं, खाली गंजी तरपैन लगी खड़ी है। ये देख ये टालियां बड़ा अच्छे से नज़ारे भाई। ये देख ये दरख्त हर तरह के दरख्त हैं। ये देखो ये अगो देख, ये बड़ी बड़ी प्लेट लगी हुई है, बड़ा एक जंगला लगा पिया, उन्हें देख बड़ी बड़ी प्लेटा लगी पिया नहीं। ओ देख ओ प्लेटा लगे पिया नहीं, ओ प्लेटा लगे पिया, ओ टू वाली मियाँ, ओ टू वाली मोड़, ओ टू वाली। उधर देख ये असां बस हुण पहुंचदे पे हाँ। ये असां पक्के रोड पे, वो बंदे मंझ लई वेंदे नहीं, दो बंदे मंझ लई वेंदे नहीं। हाँ अच्छा अगू मोटरसाइकिल आंदा पिया, अगू मोटरसाइकिल आंदा पिया। ये असां हुण पक्के चढ़ गयूं, ये पक्के चढ़ गयूं, असां पक्के वेंदे पे से। ओ सामने जेह्ड़े नज़र आंदे पे तुहानूं, ओ सारे जेह्ड़े घर ने, बिस्मिल्लाह ओए भाई। ए दोस्तों असां डट्ठे हुए जरा जे बच गए हाँ। साड़ी जी मोटरसाइकिल है वो स्लिप मार गई जड़ा ना इस तो रोड तो, ये भाई जेह्ड़े नाराज से गंदे मूंह नाल सारे हल वेखदे पे ने। ये सामने बंदे चोर ढोंदे पे नहीं, ये गंदम पक्की खड़ी है, बिल्कुल पक्की खड़ी है। ये नाले साडा मदरसा भी है। हाँ ये नाले गन्ने खड़े में, हाली भी गन्ने खड़े वे। ये देख ये गन्ने खड़े ये वाला असां एक कच्चे रस्ते आ गए से, ये सामने सारी बस्ती आ गई, घर है, ये सारा मदरसा भी जान बनना भी है। ये देख सकते हो हाली तामीर थी ना पे, इन हाली काम चलता भी है। इंशाल्लाह ये ओके हो वैसी मोड़ वाल मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो अगले व्लॉग सही। वो हुण अगू जिहड़ा वालों फिट करे सी इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।